दोस्तों, एक दिन जब मैं YouTube पर वीडियो देख रहा था तो मेरे पास ये वीडियो आता है। इसमें दिखाया जाता है कि अगर हम इस चेसी चीज को ब्रेड टोस्टर में रखें तो ये कितनी अच्छी खाने वाली चीज बन जाती है। आपकी तरह मुझे भी इस वीडियो पर यकीन नहीं हुआ तो मैं भी ब्रेड टोस्टर और वही चेसी चीज मंगा लेता हूँ। अब इसे ब्रेड टोस्टर में रख देता हूँ। जब तक ये खाने वाली चीज बन रही है तब तक आप प्रभु श्री राम का नाम लेकर इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिख दो। दोस्तों, ये तो सच में खाने वाली चीज बन जाती है जो कि बहुत टेस्टी होती है।